देखो जरा किचन में क्या हो रहा है। मैगी बना रही हूँ। कब से मुझे बोल रही है मम्मा मुझे मैगी खानी है, मैगी मैं खानी है, बोला आप मैगी नहीं खानी बनाओगे, है। मैं खुद ही बना देती हूँ, हाँ आप मैंने बोला रहेंगे। ठीक है भाई खुद ही बना लो। फिर देखो तो इसकी बन रही है मैगी। और ये क्या किया है सुबी? क्या? क्या किया है? पानी इतना ज्यादा कौन डालता है भाई मैंने आपको मैगी में? दिखाया भी था। मुझे दिखा नहीं था ना पूरा। अब इसको छेड़ा मत लगाना, रहने दो उसको, ऐसे ही पकेगी। फर्स्ट टाइम हो रही है सुब्बी की मैगी कुक। देखते हैं कैसे बनती है आपकी मैगी। क्यों वैसे मैगी कंपटीशन करेंगे। सीखना चाहिए। अब धीरे धीरे मुझे भी सुख हो जाएगा। सुब्बी खाना बनाएगी मम्मा के लिए। क्यों बनाएगी? हाँ। बस रहने दे। हाँ। मम्मा सुनो, ऐसे सपने मैगी नहीं मम्मा देख। कंपटीशन करें। हाँ मैगी कंपटीशन। नहीं मम्मा का मैगी कंपटीशन बना करने का मूड नहीं है अभी मुझे। बनाओ, अगर बन जाएगी मैगी तो मुझे भी खिला दियो। साथ में खा भी रही है वहां नीचे से। कच्ची वाली। सब शिवा क्या खाएगा? ये देखो हम्म, नूडली मैगी कैसी है, कैसी लग रही है? बहुत अच्छी लग रही है। दिखाओ सुपी मैगी लग रही है। कोई बात नहीं, आपने फर्स्ट टाइम बनाई ना। आई डोंट नो कैसा होगा। अच्छा होगा, अगर आपने बनाई होगी तो अच्छा ही होगा। मैं टेस्ट करके बताऊंगी। अच्छा। ठीक है। बनागी। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और सब अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। अभी मैं सुबह का टाइम आपको बताऊं। आज मैंने सुबह सुबह ही ब्लॉग को स्टार्ट कर दिया है। आज कंटिन्यूसली बारिश हो रही है, रात से बारिश हो रही है। और यहाँ पर ना 5 दिन का हाई अलर्ट बोला है। 5 दिन लगातार बारिश रहने वाली है। पता नहीं क्या होगा। वैसे मैं बोल रही थी कि यहाँ पे बारिश नहीं होती। बाहर चल के मैं आपको मौसम के नज़ारे दिखाऊंगी। तो काफ़ी जो बारीक वाली बारिश होती है ना, वैसे वाली बारिश हो रही। तो अभी ना मेरा ब्रेकफास्ट वगैरह हो गया है। सुबह सुबह ही ब्रेकफास्ट हो जाता है, क्योंकि जैसे पतिदेव ड्यूटी जाते हैं तो उनके साथ ही मैं भी ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ। मैं वेट कर रही थी दूध वाली गाड़ी का। वैसे तो वो ले लेते थे दूध, लेकिन आज गाड़ी आई नहीं, वो ड्यूटी चले गए। तो अभी मैं देख रही थी, मैंने कहा गाड़ी नहीं आई, यहाँ से देख रही थी। तभी मैं दरवाजे से, देखिए दरवाजे के पास खड़ी हुई हूँ। वो हॉर्न बजाता हुआ चलता है लगातार। देखती हूँ अभी मौसम देख लो आप। मैंने सिर पर ना दुपट्टा लगा लिया है, क्योंकि ऐसे भीगूंगी। और ये दूध मैं इसी जग में लाती हूँ। दूध 2 लीटर दूध लेना होता है, और 2 लीटर का ही ये जग है, तो इसमें आ जाता है दूध। बस 10-12 सीढ़ियाँ चढ़नी है। दुपट्टा इसलिए लगाया है ताकि बारिश से बच जाऊँ, इसलिए दुपट्टा सिर पे लगाया है। पर अभी गाड़ी लग नहीं रहा है कि आई है। इनको देखो कैसे सोई है। मेरा आ गया देखो। चलिए इसको बॉईल कर लेते हैं। अब जाके देखो कहीं दोनों उठे हैं। खुल गई नींद सुबह? अभी नहीं खुली। देखो पता नहीं कैसे कैसे उठाया। और मैं टाइम बताऊँ आपको कितना हुआ है टाइम अभी। और देखो उधर सामने घड़ी लगी है, तो ये देख लो 9:30 हो गए। और अब ये बच्चे उठ रहे हैं। अब इनका ब्रेकफास्ट होगा। अभी बिस्तर पर ही हैं दोनों। सुबह के बाल देखो। सुबह आगे का करो बाल, थोड़ा सा डराओ। Good morning, Shiva. Good morning to you. And how do you do? Oh, we are so happy to welcome you. और मैं पता क्या कर रही थी, दूध लेने के बाद मैं आई तो अभी मैं सोच रही हूँ शिवा को हाफ स्वेटर बनाने की, क्योंकि यहाँ पर ठंड हो गई है और ऊन मेरे पास बहुत है। मैंने कहा सिखाऊंगी भी तो बनाऊंगी भी। तो मैंने सोचा मैं हाफ स्वेटर बना लेती हूँ। तो बस ये बॉर्डर इसका, पर आज इसकी क्लास नहीं लगेगी ना, तो इसलिए मैं भी थोड़ी ढीली रही हूँ। इसका सोने देती हूँ। जब तक ये सो रहे हैं तब तक मेरे भी काम हो जाते हैं, वरना फिर उठ के दोनों ऐसे चिल्लाते हैं, ऐसे लड़ाई करते हैं दोनों। हमारे यहाँ पे नीचे ना एक घर है, वहाँ पे मुझे लगता है कुछ हुआ है, क्योंकि रात को भी यहाँ से लगातार चलने की आवाज़ें आ रही थी। हाँ मशीन नहीं, वहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठा हो रहे हैं और पता नहीं क्या हुआ है। अभी मुझे भी नहीं पता इस बारे में। मुझे पता लगेगा तो मैं भी आपको बताऊंगी। मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ खिड़की से दिखता है नीचे, तो वहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए हैं। रात को भी जैसे शुभी के पापा लेट आते हैं ना, कल भी वो लेट आए थे। तो मैं जैसे बैठी कि अभी मुझे नींद नहीं आई थी, तो यहाँ से लगातार चलने की आवाज़ें आ रही थी। और क्योंकि रास्ता इधर से साथ में ही रास्ता है मतलब, तो आवाज़ें और बात करने की आवाज़ें आ रही थी। फिर मैंने
एक दो बार खिड़की से भी देखा, अभी भी मुझे समझ नहीं आ रहा, पता नहीं क्या हुआ है, मैंने किसी को पूछा भी नहीं। क्या हो गया? क्यों वो कर रहा है सिर को ऐसे? क्या हो गया? क्या हो गया? क्या हो गया? हाँ, क्या हो गया? लग गई जी गाइस। कहाँ लग गई? दिखाओ, ऐसे उल्लू मत बनाओ गाइस। पता नहीं कुछ तो हुआ है नीचे, क्योंकि बहुत सारे लोग वहां पे इकट्ठे हुए हैं और मैं बार बार अपनी टांग भी थोड़ी सी कांपने लग रही है, क्योंकि वहां से जो औरतें निकल रही है ना वो रोते हुए निकल रही है, आंखें पोंछते हुए। तो मुझे लगता है वहां पे कुछ हुआ है, पता नहीं क्या हुआ है। मैं बार बार खिड़की से देख रही हूँ नीचे, मेरे काम भी कुछ नहीं हो रही है। पता क्या, ऐसा जब कहीं कुछ होता है ना तो होता है ना थोड़ी सी घबराहट और टांगे थोड़ी सी कांपने लगती है। सो फटाफट से मैं पहले क्लीनिंग कर लेती हूँ, सफाई कर लेती हूँ यहाँ पर, उसके बाद मैं करूंगी आपसे बात, ठीक है? क्या ये क्या है? शुभ के हाथ में क्या है? दिखाओ तो, दिखाओ। आपको 10 सेकंड मिलते हैं गाइस, इसको गैस करो क्या है। उनको नहीं चलेगा बता रही क्या है, पहले दिखाओ। बस अब गैस कर लेंगे बहुत ही आसानी से। शुभ का एक और दांत जाता रहा, दिखाओ कौन सा दांत निकाला है इसने? ये वाला बहुत हिल रहा था कई दिनों से, तो आज इसने निकाल ही दिया। क्यों? हाँ, मैंने बोला मम्मा इसमें तो जीभ घुस जा रही है। मम्मा ने बोला हाँ कहीं खा लेगी तो रात को तो क्या 11 साढ़े 11 बजे निकाला इसने। दिखाओ जरा। और इसने रैप करके रखा है सिल्वर फॉइल में, मैंने कहा बाहर इसको डालेंगे। दिखाओ, मैं अभी सफाई कर रही थी ना सेल्फ पे, इसने किचन में रखा था ये, तब वो एकदम से आ गई, मम्मा मेरा टिथ कहाँ है? इसने खुद ही रखा था यहाँ पे, कहीं सुबह में फेंक देती इसको। बर्तन वगैरह साफ करने के बाद अभी मेरा हो रहा है झाड़ू, सफाई मैं कर रही हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों आज मन नहीं कर रहा, तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही हल्की सी, तो बस फिर भी करना ही पड़ रहा है क्योंकि काम कौन करेगा फिर। तो अभी सारे काम निपटा करके, सारे काम तो क्या बोलूँगी, अभी मेरा नहाना बाकी है, दोपहर के बजे हैं 1:30। आज मैंने सुबह की क्लास भी नहीं लगाई क्योंकि तबीयत थोड़ा सा खराब लग रही थी, तो मैंने सोचा पहले आपसे। और लंच हमारा हो गया है, पानी मैंने गर्म करके रखा है, अभी देखती हूँ थोड़ी देर में। कुछ थोड़ा सा चक्कर जैसा और सा लग रहा है, हल्की सी वीकनेस महसूस हो रही है, तो इसीलिए। तो मैं सुबह जैसे आपको बोल रही थी ना कि मुझे लग रहा है वहाँ पे कुछ हुआ है। पहले तो मुझे नहीं लग रहा था क्योंकि मैंने सोचा यहाँ पे जैसे आदमी आते रहते हैं वैसा ही कुछ होगा, तो अपने काम में बिजी रहते हैं। उसके बाद जब बहुत सारे लोग इकट्ठा हो रहे थे तो आपको भी संदेह होने लग जाता है कि वहाँ पे कुछ हुआ है। तो फिर पड़ोस में मैंने पूछा अपने, तो उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पे एक्सपायर हुए हैं। पहले तो मैंने एकदम से ऐसा सुन के ही कुछ कांपने जैसे, कंपन जैसी हो जाती है, हाथ पैर कांपने लग जाती हैं, टांगे भी। तो वो बुजुर्ग थे बेचारे, शायद बीमार होंगे, पता नहीं, मुझे अब मैंने देखा नहीं है कितनी उनकी एज थी कितनी नहीं थी, बट ये बुरी खबर सुबह सुबह मिल गई है। और जो भी है भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। चलिए अभी मैं ब्लॉग को भी ख़त्म कर रही हूँ यहीं पर ही, क्योंकि मुझे अपनी तबीयत थोड़ा सा ठीक नहीं लग रही और मैं थोड़ा सा रेस्ट करना चाहती हूँ ताकि मेरी तबीयत थोड़ा सा ठीक हो जाए। पता नहीं कभी कभी मेरा बीपी भी लो हो जाता है, उस वजह से भी होता है, नींद जैसी लग रही है और चक्कर जैसा लगता है, तो लगता है कि बीपी लो भी हो सकता है। तो चलिए ब्लॉग को कर रही हूँ मैं यहीं पर ही खत्म। दोनों बच्चे देखो नीचे बैठे हैं, वो देखो देखो इनके हाल, कहाँ बैठी है? दांत कहाँ रखा? ध्रुव में डाला दांत, इसने अपना ज्वेलरी बॉक्स में रखा है। अभी की ध्रुव को जो हरी हरी घास होती है ना उसको हम देते हैं, तो उसको इसने अभी नहीं दिया है। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक मेरी तबीयत ठीक हो जाए और फिर मैं मिलूंगी आपसे, ठीक है? तब तक के लिए बाय बाय।